ओए कल्लू चल घर चलते हैं फिर पार्टी करेंगे। अबे चमन चूतिए तूने कुछ तो गिराया साले, पूरा दारू गिरा दिया। अब हमें नया लेना पड़ेगा, चल अब उतर लेते हैं। अबे अबे कहाँ जा रहा है, रुक जा, इस बार मैं पीछे बैठूंगा, तू गाड़ी चला। चल अब गाड़ी चला, मैं बैठता हूँ। अबे साले बैठने तो देता। कल्लू जल्दी उतर भाई, पहुँच गए, अब हम पार्टी करेंगे। अबे यार ये कहाँ चला गया यार, पक्का लड़की के चक्कर में कहीं उतर गया होगा। छोड़ो यार मुझे क्या, मैं चलता हूँ। अबे यार किधर है बे यार, चंपा का कॉल आया, कल्लू गया बाहर में। हेलो चंपा कैसी हो? मैं तो ठीक हूँ, तुम बताओ और क्या कर रही हो आजकल? अबे चमन के बच्चे आज तो तेरी खैर नहीं, मुझे वहाँ छोड़ के यहाँ आ गया।